टिकटॉक हाँ टिकटॉक बन रही। ये देखो आज हैप्पी न्यू ईयर की खुशी में आज पहली तारीख का पहला महीना, तो मैं ये वॉशिंग मशीन लेके आऊँ तभी आपको दिखाऊँ। बिस्मिल्लाह की बरकत। ये देखो ये अभी नया मॉडल आया है, ये S270, ये न्यू एशिया के सुपर एशिया के, ठीक है। तो ये चेक करें, आपको मैं अंदर से भी दिखा रहा हूँ। ये देखिए, और ये इसके अंदर बास्केट है, ये इसका कार्ड है, गारंटी कार्ड। और ये इसमें पता नहीं क्या चीज़ है, ये इसका पाइप है, ठीक है। तो अगर आपको भी ये पसंद है तो ये 20,000 यानी कि 24,000 रुपये की है, ठीक है।